मेरा मिक्सर ग्राइंडर पुराना हो गया था। इसके पार्ट्स बिल्कुल घिस चुके थे, लेकिन नए पार्ट्स आ गए। चलो अनबॉक्स करते हैं। पहले ऑयल लगाया स्मूथ फंक्शनिंग के लिए, छोटे पार्ट्स को ध्यान से फिट किया। फिर मैंने जार को रेडी किया। अब फाइनल असेंबली की बारी थी। थोड़ी मेहनत लगी, कुछ पार्ट्स स्टक थे, पर मैं लगा रहा। फाइनली मेरा मिक्सर ग्राइंडर नया जैसा है।